जानवरों के गजब के कारनामे देखने के लिए तैयार हो जाओ। अब यहाँ पर ये डॉगी भाई साहब बिल्ली रानी के ऊपर चूहा रख देते हैं लाकर। उसके बाद देखो, अरे भाई रुक जा रुक जा रुक जा भाई रुक जा यार। अब ये डॉगी भाई साहब बेड पर मजे ले रहे होते हैं फुल तरीके से। फिर देखो, अबे रुक जा टॉयलेट करेगा क्या उस पे। अब यहाँ पर ये बिल्ली रानी तो अपने पैर को ही भूल जाती हैं। अबे है कौन, अबे कौन है बे तू, अबे है कौन तू। नहीं तू अंदर आ तभी पूछूंगा मैं तुझसे, अंदर आके तो दिखा। अरे भाई अब क्या हो गया, अब कैसे टांग उठा के पर रहा, डर गया साढ़े नहीं।